नमस्कार दोस्तों, मिस्टर सिंह मैकेनिकल में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको डीडी फ्री डिश के सेटअप बॉक्स में साउंड के फॉल्ट को क्लियर करके दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं टीवी और डीडी फ्री डिश के सेटअप बॉक्स का वॉल्यूम अप करके दिखा रहा हूँ, तब भी हमें कोई नॉइस नहीं मिल रही है। दोस्तों, अब हम 3RC की ऑडियो पिन को निकाल कर उस पर ग्रिड देखेंगे। हमारे टीवी में हमको ग्रिड मिलती है नहीं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमें ग्रिड प्राप्त हो रही है। तो दोस्तों, अब हम DTH की 4558 IC जो कि प्रीएम प्लेफेयर में लगी हुई है, उसके वोल्टेज हम चेक कर लेते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर 4558 की पहली पिन पर हमें 10.5 वोल्ट के आसपास मिल रहे हैं, जबकि दूसरी पिन पर 9.88 वोल्टेज मिल रहे हैं, और तीसरी पिन पर 6.7 वोल्टेज, और चौथी पिन जो कि यहाँ पर ग्राउंड पिन है उस पर 0 वोल्ट हैं। पांचवी पिन पर भी 0 वोल्ट हैं। छठवीं पिन पर 9.40 वोल्टेज हैं, और सातवीं पिन पर यहाँ पर 10.20 वोल्टेज हैं, और आठवीं पिन पर 12.95 वोल्टेज हैं। दोस्तों, इसके सारे वोल्टेज यहाँ पर गड़बड़ हैं, क्योंकि जो आउटपुट्स और इनपुट्स पिन हैं उन पर वोल्टेज बढ़े हुए हैं, और जो हमारी सप्लाई पिन है उस पर वोल्टेज घटे हुए हमको मिल रहे हैं, जबकि सप्लाई पिन पर हमें 15 वोल्ट के आसपास यहाँ पर मिलने चाहिए थे। तो दोस्तों, हम 4558 को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं यहाँ पर 4558 की सारी पिनों को सोल्डर से शॉर्ट करके इस IC को निकाल रहा हूँ। सारी पिनों को सोल्डर करने से फ़ायदा ये होता है कि सारी पिनें एक साथ में गर्म होती हैं। तो दोस्तों, हमें सारी पिनों को बारी बारी से गर्म नहीं करना पड़ता। एक बार आयरन रखने से 4 पिन एक साथ में गर्म हो जाएंगी, और 4 पिन एक साथ में गर्म होकर IC आराम से रिमूव हम कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, बहुत ही आसानी से यह IC रिमूव कर सकते हैं आयरन की मदद से। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस IC को हमने बड़ी आराम से सेफली इसको रिमूव कर लिया है, और देखिए यहाँ पर किसी प्रिंट का हमें कोई नुकसान नहीं हुआ है। हमारे सारे प्रिंट सेफ और सुरक्षित हैं। दोस्तों, अब जिन प्रिंट पर सोल्डर ज़्यादा लगा हुआ है, उस सोल्डर को हम आयरन की मदद से साफ़ कर लेते हैं, और एक बार इस PCB को क्लीन कर लेते हैं, जिससे कि यहाँ से जो फ्लक्स वगैरह है वो अच्छे तरीके से साफ़ हो जाए। और दोस्तों, उसके बाद हम यहाँ पर नई IC इंस्टॉल करने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमारी PCB लगभग क्लीन हो चुकी है। तो दोस्तों, चलिए अब हम यहाँ पर नई IC को लगाते हैं। देखिए दोस्तों, नई IC को लगाते वक्त ध्यान ये रखना चाहिए कि IC हमेशा सीधी साइड से लगे, यानी जिस साइड PCB पर नोच की मार्किंग दी होती है उसी साइड IC की नोच को रखना चाहिए, और PCB प्रिंट से IC की सारी पिनों को अच्छे तरीके से मैच करके ही सोल्डर करना चाहिए। दोस्तों, अगर IC की पिनें PCB के प्रिंट से इधर या उधर होंगी तो उसमें हमें IC लगाने में प्रॉब्लम हो सकती है। हो सकता है कि हमारा IC सही तरीके से वर्क ना करे। दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि DTH की आउटपुट में आपको टीवी में ऑडियो के साथ में कुछ डिस्टरबेंस सुनाई देती है। तो दोस्तों, ये फॉल्ट हमेशा कार्ड पर या तो डस्ट की वजह से हो सकता है, और या फिर ये जो हमारी 4558 IC है इसके भी ख़राब होने से हो सकता है। और दोस्तों, इस DTH कार्ड में डस्ट की वजह से भी काफ़ी तरह के फॉल्ट आ सकते हैं, जैसे कि वीडियो में डिस्टरबेंस, जैसे कि ऑडियो में डिस्टरबेंस, और जैसे कि ऑडियो आउटपुट ना निकलना। तो दोस्तों, इस तरह के फॉल्ट्स वगैरह में हमें देखना चाहिए कि कार्ड पर कोई डस्ट वगैरह तो नहीं है, और उसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना चाहिए। दोस्तों, IC लग चुकी है, और अब हम इस IC के वोल्टेज चेक करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी पिन नंबर 1 पर 7.49 वोल्ट मिल रहे हैं, जबकि पिन नंबर 2 पर 7.47 वोल्ट, पिन नंबर 3 पर 4.45 वोल्ट, और पिन नंबर 4 हमारी ग्राउंड के लिए है इस सर्किट में, और पिन नंबर 5 पर 7.44 वोल्ट, और पिन नंबर 6 पर मिल रहे हैं 7.45 वोल्ट,
और पिन नंबर 7 पर हमें मिल रहे हैं यहाँ पर 7.48 वोल्ट, और जबकि हमारी 8 नंबर पिन सप्लाई की होती है यहाँ पर हमको 15.14 वोल्ट हमें मिल रहे हैं। ये वोल्टेज हमें 12 पॉइंट समथिंग वोल्टेज मिल रहे थे। तो दोस्तों चलिए अब हम इसको एक बार चेक करके देखते हैं। और दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारी साउंड आ चुकी है। दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और दोस्तों इसी तरह की वीडियो पाने के लिए बने रहिए हमारे साथ मिस्टर सिंह मैकेनिकल चैनल में। धन्यवाद।